हेलो। हेलो, नमस्कार। नमस्कार जी, कोई इम्प्रूवमेंट है आज? सर इम्प्रूवमेंट हिकअप्स में कोई इम्प्रूवमेंट है नहीं सर। और बढ़ गया? हाँ, बढ़ सी रही। अच्छा, आज का क्या शेड्यूल रखा था आपने, क्या किया आपने? आज सर वही सुबह खाने के साथ 1 गिलास पानी पिया, पूरा हम्म दिन नहीं पिया। हम्म। शाम को 4 बजे 5 पानी पिया, 6 बजे फिर खाने के साथ पानी पिया। मतलब टोटल पूरे दिन में 3 गिलास हुआ। हाँ जी और वॉक इन रेस्ट कितना किया? सर, वाकई ने सुबह किया था, अब अभी करके आया हूँ बस। सुबह मतलब एक ही बार किया था? हाँ, एक बार कर पाया था क्योंकि 5 मिनट के लिए? नहीं, 5 मिनट के लिए सर, आधा घंटा किया था। आधा घंटा मतलब 3 बार ही चले थे और 3 बार लेटे हाँ थे? जी, हाँ, हाँ जी। और उसके बाद अभी कितना किया? अभी आधा घंटे तो पहले किया था और आधा हम्म। घंटा अभी करके आया हूँ। 9 बार ही हो गया मतलब। हाँ जी। आपको प्यास कितनी लग रही है? तो प्यास तो बहुत लग रही है। प्यास बहुत लग रही है। पहले आप कितना पानी पीते थे? गर्मियों में तो काफी पानी पीता था जी, गर्मी में। कितना अंदाजा? क्योंकि बाहर रहना पड़ता है, वहां पे साइड पे तो मैं जान रहा 2-3 दिन से। हम्म तो क्योंकि प्यास लगती है फिर तो पानी पीना पड़ता, इसलिए मैं हम्म जा नहीं रहा। हम्म। वहां तो सर थोड़ी थोड़ी देर पानी पीना पड़ता है क्योंकि धूप में रहना पड़ता है। अभी तो आपकी हिचकी बहुत बढ़ गई ना? हाँ जी, सेम यही है सर, यही रहती है सिचुएशन मेरी तो। ये रहती है, इससे कम होती है? हाँ, कम भी जाती है इससे थोड़ी वैसे तो। पर मतलब आपको वैसे ही लग रहा है कि जैसे पहले था वैसे ही है, ज्यादा नहीं हुआ हाँ ना जी, कम हुआ? ना ऐसा ही है जी, मेरे तो ऐसा ही सेम ही है। आपको कोई और क्या समस्या होती है? पेट में दर्द होता है, पेट में कुछ होता है, या एसिडिटी और कुछ होता है? सर एसिडिटी? कुछ प्रॉब्लम नहीं होती मुझे, ना सिर में एसिडिटी दर्द। ठीक है? हाँ, एसिडिटी ठीक है सर, एसिडिटी पूरा नहीं है। 100% ही ठीक है? हाँ, 100%, 90% तो ठीक है, लेकिन सर आपको कॉन्स्टिपेशन भी नहीं होती ना? नहीं सर। सर तो ऐसा आपसे होता ये है मैं, बात नहीं हुआ था आज सारा दिन चलते रहिए, 5 मिनट चले 5 मिनट लेटे, ऐसा नहीं बात हुई थी? सर बात तो हुई थी, सर एनर्जी नहीं वो खत्म हो रही है सर, एनर्जी ना गर्मी में वो हो हम्म। ही नहीं पाता। थोड़ी देर, आधा घंटा मुश्किल से किया मैंने वॉक इन नेस्ट, फिर मैं अभी बीच कितने में। बजे सोते हैं आप? अभी सर मैं 11-12 बजे सोऊंगा रात को। देखो कोशिश कर लो, थोड़ा सा तो खींच लो। दोबारा फिर कर लूंगा अब जाके सर। हाँ, अगर हो सके तो 1 घंटा ही खींच लो। आधे घंटे में सर हालत खराब हो जाए। क्या हालत खराब हो रही है? तो हम इसी उम्र में कर लेते हैं, आपकी तो उम्र कम है शायद। सर हिकअप्स की वजह से ना एनर्जी लेवल खत्म हो रखा है बिल्कुल। नहीं नहीं, आप करोगे तो एनर्जी अपने आप आ जाएगी। बेसिकली कहीं ना कहीं तो आपकी एनर्जी अटकी पड़ी है, जिसको फ्लो कराना है। जी, या फिर मैंने ये भी नहीं बोला था कि आप कुछ खाए पिए बिना रह लो आज? ये तो नहीं बोला सर आपने। आपने बोला से वही रखना है, सेम शेड्यूल। पानी आपने कहा था कि 4 बजे 5 बजे। अब आपके हिकअप्स तो ठीक करने हैं। कल कल क्या छुट्टी है? हाँ सर, कल भी रेस्ट रख लूंगा मैं, कोई दिक्कत नहीं है मुझे। खाना कितना खा रहे हैं आप? भूख की तो कोई प्रॉब्लम सर नहीं आ रही? नहीं सर, भूख की तो कोई, सुबह तो 2 खाए थे पराठे सर, हम्म। और अब शाम को 4 खाए। तो भूख भूख पे ज्यादा नहीं लग रही है, वो तो दिक्कत नहीं आई। भूख सिर्फ तो प्यास। मैनेज हो गया। हाँ, सिर्फ प्यास लग रही है बस, वो और आपको बहुत ज्यादा। स्लेवा कितना है अभी? सलाइवा ठीक ही है। स्लेवा ठीक है, तो मुंह सूख नहीं रहा है, बस वैसी मन में प्यास है? नहीं, होठ सूख रहे हैं सर वैसे तो। अच्छा, पर मतलब जीभ पर पानी है? हाँ, जी पे पानी है, होठ सूख रहे हैं, मुंह में पानी है। होठ पानी सूख रहे हैं ना, तो ये इसका मतलब यही है कि आपका बैलेंस बिगड़ा हुआ है। वो आज रिस्टोर हो जाएगा कल सुबह तक। अच्छा कल अच्छा। सुबह तक आपका पानी पीना भी ठीक हो जाए। पर आप ये खींचो इसको 1-1.5 घंटा, अगर हो सकता है ना, अगर 12 बजे तक जाग रहे हो, या और थोड़ा सा खींच लो इसको, 12 के जी, बाद भी जाग लो। इसको ठीक है सर। खींच लो, वॉक इन रेस्ट को 1-2 घंटे कर लो, ताकि सुबह तक ठीक हो जाए। मेरे को लगता है कि सुबह तक ठीक हो जाएगा। पर इसको खींचो ठीक है, किसी तरीके से, ज्यादा से ज्यादा। ठीक है सर, मैं अभी कर लूंगा 1 घंटा और रात को। ठीक है, और फिर सुबह एक बार बात करिए, सुबह उठने के बाद ना, 10 बजे के आसपास, 9-10 बजे। ठीक है सर। और सुबह सर कल का क्या वो रखना सर शेड्यूल? कल का ये रखिए कि सुबह आप 3 गिलास पानी पी लो। आप 10 बजे खाना खा रहे हो ना, तो 7, 8, 9, 10 बजे खा लो। 8 बजे एक पी लो, 9 बजे एक पी लो, 10 बजे पी लो। और इसी ठीक है, तरीके से शाम को कर लेना, 4, 5, 6। ठीक है सर। आज तो 4 गिलास पर थे ना आप? हाँ, आज तो 4 गिलास पे ही था। हाँ, कल 6 कर लो, फिर देखते हैं परसों का क्या करना है। ठीक है सर। कल आप रह सकते हो बिना खाए पिए? कल तो नहीं रह सकते? रह लूंगा
सर कोई दिक्कत नहीं, रह लूंगा। पानी भी छोड़ दोगे? पानी नहीं छोड़ सकता सर, पानी तो खाए पिए बिना रह लूंगा। नहीं, पीना तो आप बोल रहे हो, खाए पिए बिना, मतलब ये है कि हाँ मतलब खाना छोड़ सकता हूँ, पानी तो फिर पीना ही पड़ेगा सर। चलो एक बार आप बताओ। सुबह बात करो, सुबह ना पानी पीने से शुरू करने से पहले एक बार बात करो, 8 बजे ही फोन कर लेना। और अभी आप कोशिश करो वॉक करने का मैक्सिमम। और ठीक है फिर सर। कल भी उठते हो, कितने बजे उठते हैं आप? मैं सर 7 बजे उठता हूँ। ठीक है, आप 7 से 8 बजे तो आप शुरू करो वॉक एंड रेस्ट। फिर ठीक उसके है बाद सर। देखते हैं क्या करना है। फिर उसके बाद क्या होगा कि अगर आपको खाना और पानी दोनों छोड़ना है ना, जी तो मेरे ख्याल से आपने 4 गिलास पानी पिया, छोड़ सकते हो कल। तो उसमें करना क्या होगा कि आपको 1 घंटा वॉक एंड रेस्ट, 1 घंटा कंप्लीट रेस्ट, 1 घंटा वॉक एंड रेस्ट, 1 घंटा कंप्लीट रेस्ट, इस साइकिल को रिपीट करना होगा। और ऐसी कोई बीमारी नहीं है जो इस साइकिल से 12 घंटे में ठीक ना हो। सर, बिना खाए पिए करना पड़ेगा ना? खाए पिए का ये होता है कि जो पानी होता है आपके सेल्स में है, जिसकी वजह से हिचकियां लगी हुई है, आपको सेल जी। से पानी निकालना है आपके। तो जब ठीक है आप सर। ये वॉक एंड रेस्ट ये करते हैं ना, तो सेल से दुनिया भर का पानी निकल जाता है 12 घंटे में। और मुझे नहीं लगता कि आप शाम से पहले ठीक नहीं होगे। पर जी। एनीवे अभी 1 घंटा करो, एक सुबह घंटा करो, हो सकता है किस्मत अच्छी तो सुबह वैसे ही ठीक हो जाओगे। और फिर अगर एक बार ठीक हो गई, फिर तो आपका एनर्जी लेवल भी मेंटेन होगा। फिर इसको भी कर सकते हो, पूरा दिन ना भी करो, कम से कम 2-3 बजे तक ही कर लेना। ठीक है सर, ठीक है, कोशिश करूंगा सर। ओके सर, थैंक यू।